बी जी देशमुखांची प्रिसाइसली म्हणून ओळखली जाणारी ती जजमेंट आहे त्या जजमेंटवर आम्ही रिलाय केलं मी वाचून दाखवल दाखवताना माननीय उच्च न्यायालयाला प्रत्येक पॅरेग्राफच्या बाबतीमध्ये आम्ही ज्यावेळेस वाचत होतो ते लक्षात येत होतं की ही कशा प्रकारची रचना पूर्वीच अशा प्रकारच्या बेकायदेशीर बंदच्या बाबतीत आहे त्याच्यामध्ये वेगवेगळ्या तरतुदी आहेत एकशे एकोणपन्नासची नोटीस कधी द्यायची मग आरोपी जर ऐकत नसेल तर अटक कशी करायची त्याचबरोबर कशा प्रकारे या सगळ्या गोष्टींना पायाबंद करायचा बंद, बंद बेकायदेशीर ठरवल्या गेल्याच्या कारणाने आणि म्हणून त्या निर्णयाला पुन्हा एकदा अधोरेखित माननीय उच्च न्यायालयाने केलेला आहे आम्ही जी म्हणजे जजमेंट दिली होती त्या जजमेंटचा आधार आहे तो होता मागे नाही मला शरद पवारांना प्रतिप्रश्न आहे शरद पवार तुम्ही जे ट्विट केलंय राष्ट्रवादी काँग्रेसच्या वयोवृद्ध पुढारी तुम्ही काय ट्विट केलंय की माननीय उच्च न्यायालयाने निकाल दिला म्हणून म्हणजे तुम्ही बेकायदेशीर बंच परत समर्थन करताय आणि म्हणताय त्याच्या पुढे जाऊन की आम्हाला मान्य सर्वोच्च न्यायालयात जायला वेळ मिळाला नाही म्हणून त्याच्यामुळे हे लबाड गोष्टी आहेत हे माननीय सर्वोच्च न्यायालय के निर्देश आनी भारतीय संविधान की शक्ति है आज शरद पवार आलो नहीं उद्धव देखिए महाराष्ट्र बंद की जो बात की थी उसके चलते जयश्री पाटिल जी ने और हमने जो है माननीय उच्च न्यायालय के अंदर अपनी याचिका दायर की थी कल रात में जो है हमने उद्धव ठाकरे के खिलाफ जो है खेरवाड़ी में जो अपनी कंप्लेंट लिखवाई थी और सारी बातों के साथ बम्बई उच्च न्यायालय के इसके पहले का जजमेंट बीजी देशमुख वाला जिसके अंदर किस तरह से कार्यवाही होनी चाहिए उस बात को हमने आज अपने दलील में रखा था उसी के साथ हमने बच्चों के दूध से लेके जो जो कष्ट करी है जो टैक्सी चलाते हैं रिक्शा चलाते हैं उनको किस तरह से परिणाम परेशानी भोगनी पड़ती है बच्चों को स्कूल से जाने से रोका जा सकता है ये सारे बातों को हमने रखने पर माननीय उच्च न्यायालय ने दलीलों को ध्यान में रखते हुए जो है उद्धव ठाकरे हो शरद पवार हो उनके साथी हो सारों के जो बंद को जो है बे बे गैर कानून करार दिया है और उसी के साथ इस तरह का बंद नहीं किया जाएगा कहा है और सारों को नोटिस दी है और उन्हें कहा है कि आप आने वाले जो तारीख दी है नौ तारीख वो तारीख को हाजिर हो सर शरद पवार साहब ने भी ट्वीट करके आह्वान किया है कि जो बंद है वो ना बुलाया जाए क्या कहेंगे आप उसके? अरे भैया ये बात है ना जब तक माननीय उच्च न्यायालय में आए नहीं जब तक तो उनके दिमाग की खिड़की खुली नहीं तो माननीय उच्च न्यायालय में आने के बाद संविधान की ये शक्ति होती है सच्चे काम का सच्चा सच्चाई के साथ संविधान साथ देता है ये फिर से आज संविधान की विजय है दो बातें हाईकोर्ट ने जो कही वो क्या कही नोटिस जारी किया बीजी देशमुख का, कि का, का।, का जो ऑर्डर है जो हमने माननीय उच्च न्यायालय के सामने प्यारा तीस और इकतीस को पढ़ा था उसमें किस तरह से पुलिस ने कार्रवाई करनी चाहिए एसीएस होम डिपार्टमेंट ने क्या करना चाहिए पुलिस डायरेक्टर जनरल ने क्या करना चाहिए कलेक्टर्स ने क्या करना चाहिए 149 के नोटिस किस तरह से देना चाहिए जरूरत पड़ी तो अरेस्ट कैसे करना चाहिए ये सारे चीजें उसमें लिखी है जिसको सुप्रीम कोर्ट का आधार है और बीजी देशमुख की जजमेंट सुप्रीम कोर्ट में गई थी उसमें सुप्रीम कोर्ट ने डिसमिस की थी और ये ये ये, ये दलील की मध्य बात थी उसी के साथ बच्चों से लेके कश्करियों तक की बात थी ये दोनों चीजों में ध्यान में रखते हुए माननीय उच्च न्यायालय ने कल के सम को रोक दिया नोटिस कल के बंद को रोक दिया क्या नोटिस जारी किया क्या कहा देखिए नोटिस जो मान्य उच्च न्यायालय का होता है तुम्हें ये बात का इंटरिम जो ऑर्डर दिया है इसके बारे में तुमको जो अपनी बात रखनी है वो आप आके रख सकते हो आने वाले नौ तारीख को वो वो चीज के लिए रखा तो अगर ऑफ कंटेंट होता है तो उसके खिलाफ आपका क्या एक्शन है अरे भैया देखिए अभी एक तो बैट्समैन जो तुम सुना रहे थे वो तो बैट्समैन तो अभी क्रिज के ऊपर है नहीं देखते हैं पक्ष कड़ून या बदल तुमसे क्या एक लक्षात घ्या संविधानापेक्षा कुणी स्वतःला मोठं समजू नये आणि जर कुणी संविधानाची पायमल्ली करत असेल मान्य उच्च न्यायालयाची पायमल्ली करत असेल तर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट होतो आणि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्टमध्ये सहा महिन्याची शिक्षेची सुद्धा तरतूद आहे